पहाड़ ऊंची तो रुको, नहीं ऊंची से पंचर गाड़ी उठी ना भैया। हाँ ये साथ गड्ढा है ना। बार बार 2-3-1 मिनट लोग चाबे कथा कर गलत का कब से छोड़बे कैसे उठी फाड़। एक चला के देखता नहीं फोर जाना कहीं नहीं कहीं थोड़ी बता वो कुछ मत बोलते हैं कुछ आगे उठाऊंगा नहीं पहले मेरा शूटिंग करो मैं दौड़त हो जाऊँ मैं जाऊँ वो जगह देखो ये ऊंचा ही ना मैं दूंगी ये टेंशन मैं तो एक झलक दे रहा हूँ महानदेव लगा जरेंद्र वही बैठे पहली बार ये रोज चलाते जगह खुद का ट्रैक्टर है 3 छत एक स्वराज है दूसरा मेसी और एक चकायर है महेंद्रा महेंद्र नो है मार गया देख सकते हो बोरा बुला अच्छा नाम लेकिन ऐसा ट्राली नहीं है यार 4 चक्किया वाले कैसे नहीं उठे चाहिए वहाँ लगा कहीं उठावे सब उठी तो बहुत ताकत तोड़ देगा वो तो ले छोटे उठा दो ये उठाए तो निकल फ्लो करके चल जी once more गजब पगला आगे से अच्छा गिरे गजब खोल दे बे दीपक ब्रेक ला नहीं जेकर है गप से ब्रेक भाई ये धनिया बोते भाई ऐसे पाए तैसे रे अल्लाह देख पावर ला एक देख कान के फूल फुल पावर वाला है फुल पावर एक जगह रिग बनाओ ना भाई गाड़ी पूरी एक जगह रिग बनाओ यार के माच दिस कैसा चला इस मतलब भाई ट्रैक्टर का कोई इज्जत नहीं है बोला कील
कैसे सूरा यार कोई इज्जत नहीं चलाई लड़की जाने में फूल कर दे फूल। कुछ वजन यार नहीं उठे। हाँ यार सही बात। ठीक दे तो भाई है कैसे यार तो पावर वाला है यार एक कनक। वो कर वो जान के नहीं उठा वो तो कुछ जिगर नहीं सके देखते ऑटोमेटिक चलान देवे अकेला चलान देवे तो ला ऑटोमेटिक पगला भाई विन्ना ड्राइवर है तेल 20 कर ले इधर रे ड्राइवर आ गया भाई। एक घमाऊ नहीं यार कहीं चुतिया का नाने उठते नहीं हमें।